आई नो बहुत ज़्यादा एम्बैरेसमेंट हो रही है आपको, तभी आप यहाँ पे यूट्यूब पे वीडियो देखने के लिए आए हो कि यार स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है गाड़ी, है ना। तो सच में आपको कुछ नहीं करना है, मतलब आपको बस वेट करना है इसके अंदर, और कुछ नहीं करना है। मैं आपको सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। 2 मिनट का वीडियो है, आप पूरा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि प्रॉब्लम कुछ है ही नहीं। ठीक है, ये मतलब बोल सकते हो कि इसका जो डिज़ाइन है उसमें दिक्कत है, कि इसमें जो है बैटरी के जो पैनल्स होते हैं नेगेटिव और पॉजिटिव, उसमें जो है पानी का अगर आप प्रेशर से आप मारते हो तो क्या होता है ना, मॉइस्चर जम जाता है उसके अंदर पैनल्स के ऊपर, तो आपका करंट जो है वहाँ से फ़्लो नहीं हो पाता, स्टार्ट नहीं हो पाती गाड़ी। तो आपको कुछ नहीं करना है। वॉश इसमें कैटेगरी आती है, देखो कैटेगरी मतलब लाइक वॉशिंग में कैटेगरी आती है, स्टीम वॉश हो गया, ये वॉश हो गया। तो ये सिर्फ 50 रुपये का वॉश किया मैंने। ये देखो यहाँ पे मैंने इग्निशन ऑन कर दिया, ये देखो क्लिकर कर रही है, ऑन ही नहीं हो रही है, क्योंकि जो है आगे जो है इसके अंदर पानी जो प्रेशर से जो पड़ता है आगे साइड में, बैटरी आगे साइड में, तो पैनल्स पे जो है मॉइस्चर जम जाता है, जिससे कि आपकी गाड़ी नहीं स्टार्ट नहीं हो पाती है, करंट ही नहीं ले पाती है। ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है, साइड स्टैंड पे लगा दो ऐसे। ठीक है, और आपको फिर गाड़ी को पॉलिश करना है, अच्छे से क्लीन अप कर लो, है ना। अभी देखो मैं यहाँ पे पूरी तरीके से अच्छे से साफ़ कर रहा हूँ इसको, 1-2 कॉल्स भी अटेंड कर रहा हूँ। फिर बाद में कम से कम, मतलब मैं आपको टोटली बता रहा हूँ कि 10 मिनट आपको वेट करना है यहाँ पे, ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट बस। ठीक है, मैं अच्छे से इसको साफ़ कर रहा हूँ। ठीक है, साफ़ करने के बाद कम से कम मैं पॉलिश भी मार दूँगा, तो मतलब मेरे पास अभी यहाँ पे पॉलिश नहीं, मैं घर जाके पॉलिश मारूँगा, लेकिन मैं चालू करके ही लेके जाऊँगा घर। ठीक है, लेकिन आपको क्या करना है, आपको बार बार ट्राई नहीं करना है, सेल्फ मार के क्या आप इससे क्या होगा कि आपकी जो बैटरी है वो डेड हो जाएगी, तो कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो आपको ट्राई नहीं करना है, गाड़ी को ऑफ़ कर दो, साइड स्टैंड पे लगा दो। ठीक है, तो सारा जो मॉइस्चर है, थोड़ा अगर आप धूप में रखोगे तो ज़्यादा बेटर है, तो जल्दी जो है उसकी बोलते हैं ना मॉइस्चर सारा उड़ जाएगा। तो यहाँ पे स्टार्ट कर दिया मैंने, यहाँ पे इग्निशन यहाँ पे स्टार्ट है, और ये देखो अभी मैं यहाँ पे सेल्फ मारूँगा। पहले सेल्फ में मैं ये नहीं लेगी, स्टार्ट नहीं होगा, लेकिन दूसरे सेल्फ में जो है यहाँ पे गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। ग्रीन इंडिकेटर यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, लेफ्ट स्टार्ट हो चुकी है। और बस स्टार्ट करके इसको डबल स्टैंड पे लगा दो, ऑन रखो। ठीक है, आपको रेस देने की भी ज़रूरत नहीं है, और आराम से अपने निकल जाओ। सेल्फ ज़्यादा नहीं मारना है। ठीक है, आप अच्छे से धो लो गाड़ी। ऐसा नहीं है कि आप आगे के पैनल पे अगर आपकी बैटरी है तो आप ठीक से नहीं धो रहे हो, अच्छे से धो गाड़ी को, लेकिन रखो उसको 10-15 मिनट के लिए। ठीक है, धूप के एरिया में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए चैनल को। बाय बाय, टेक केयर।